और आज मैं आपको कुदरती बर्फ़ दिखाना चाहता हूँ। जैसा कि आपके सामने कुदरती यहाँ बर्फ़ जम गया है। तो शहरों में यह होता है कि गर्मी ज़्यादा होती है, यहाँ बर्फ़ जमाने के लिए फ्रिज की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ कुदरती तौर पर फ्रिज से कुदरती बर्फ देखते हो आप लोगों को बड़ा मज़ा आ रहा होगा। तो मैंने सोचा आज अपने व्यूअर्स को एक नई ही चीज़ दिखाऊं। तो यकीनन अल्लाह का निज़ाम है बनी इंसान के लिए। इसी तरह यहाँ पहाड़ों के अंदर बर्फ़ जमाता है, बर्फ़बारी होती है, फिर वो पिघल के पानी बन जाता है। फिर ये पानी शहरों में जाता है, लोग पीते हैं, अपना खेती बाड़ी वगैरह करते हैं। और इसी तरह अल्लाह ताला का बनाया हुआ एक निज़ाम है। हम सब जितना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें उतना ही कम है। तो व्यूअर्स कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी ये वीडियो आपको। थैंक यू वेरी मच। दीजिए आप इजाज़त अपने दोस्त और दोस्तों को इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।